यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे चलो हेलो गाइस, कैसे सभी लोग। ये है एलेक्सा। तो ये आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले। बहुत दिनों से हम लोगों ने इसको अनबॉक्सिंग नहीं किया और इसमें हम लोग गाना भी छाड़ेंगे, पर कैसे होगा मेरे को नहीं पता। हाय, तो उधर एक कैमरा हो रहा है, इधर एक कैमरा हो रहा है। देख पा रहे हो क्या क्या सीन है भाई, क्या सीन है यार। तो हेलो गाइस, आप देख पा रहे हो। अब इधर दोनों जगह कैमरा रहे। देखिए इधर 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 देखिए, इसके अंदर भी कैमरा हो रहा है और इसके अंदर भी कैमरा हो रहा है। तो हम लोग दोनों ही कैमरा कर रहे हैं। चलो दिखाते हैं। ये देखो, ये है आज एलेक्सा अनबॉक्सिंग। तो ये देखिए, एक खुल गया। तो मेन, अबे रुक जा, अरे 5 मिनट तो रुक जा। ये है मेन एलेक्सा है, समझे। मेन एलेक्सा को हम लोग फेंक देते हैं चाका की तरह, और इसके अंदर होता है एक जैक और एक दूसरा क्या आता है मेरे को नहीं पता। उसको पहले जाके वहाँ पर लगा दो गाइस। इसके लिए कौन करेगा? आप करोगे आपका फोन से। गाइस चलो पहले तो हम लोग इसको लगा देते हैं। तो ये इधर लग चुका है। अभी इधर ना, इस जगह पर एक मुझे देंगे। इधर देखो इधर एक जैग है, इसके अंदर ऐसे डाल देते हैं। अभी भाई इसके अंदर नेट ऑन कर दो। गाइस इसमें नेट ऑन करना पड़ता है। फिर भाई क्या मस्त लग रहा है, देखो एकदम ब्लू भाई, बहुत अच्छा लग रहा है। रुको जरा सब्र करो। बहुत अच्छा लग रहा है ना गाइस। आप लोगों को क्या लगता है, एलेक्सा आप भी खरीदोगे? आराम से लेने का, मैं सब छाड़ दिया गाइस। एक जाइए, 5 मिनट रुक जाइए, देखिएगा। अबे इसका फेसरिल हो चुका है। बट एक लगले बंद हो जाए আমতা छोड़ आने वाला हूँ। আমাদের একলা একলা বন্ধ হয়ে যায়। गाइस हो चुका है। एलेक्सा कोका कोला तू। ये मेरा पूरा फैमिली है। जियो सावन से टोनी कक्कर, नेहा कक्कर, बेसी का गाना कोका कोला। Just ask Alexa to play your favorite playlists and our curated ones. Alexa, play Karan. And go to skills and game settings to link your JioSavan account. Once linked, you are ready to start streaming. Enjoy. नहीं ये ना मस्त है। मुझे इंटरनेट से कनेक्ट करने में समस्या आ रही है। तो गाइस अपनी अलेक्सा तो इसको ना थोड़ा सा बीमारी आ चुका है, तो ये बीमारी ठीक हो जाएगा जल्दी। नहीं तो ये नेक्स्ट वीडियो के साथ बाय बाय।